अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम जिस मेडिसिन की बात करने जा रहे हैं उस मेडिसिन का नाम है WL7 ड्रॉप। यह खांसी और जुखाम के लिए बहुत बढ़िया ड्रॉप है। जिस व्यक्ति को बुखार हो या जिस बच्ची को बुखार हो उसके लिए यह मेडिसिन बहुत बढ़िया मेडिसिन है। सर्दी जुखाम के लिए भी यह मेडिसिन बहुत बढ़िया मेडिसिन है। इसमें कई प्रकार की होम्योपैथिक मेडिसिन मिली हुई है, जैसे कि एकोनाइट नेपर्स, जेलसेमियम, ब्रोनिया और कई प्रकार की दवा इसमें मिली हुई है। इसे आपको 10 बूंद सुबह, 10 बूंद दोपहर, 10 बूंद शाम लेना है। इसकी MRP 160 रुपये है। ये आपको कहीं भी होम्योपैथिक मेडिसिन के दुकान पे मिल जाएगी। ऐसे ही और जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।